Chapter 6 Clothes we wear. Match these clothes with their names: cap, shirt, skirt, raincoat. Clothes are our second basic need after food. खाने के बाद जो हमारी बेसिक, जैसे कि हमने पहले चैप्टर में बताया कि भोजन जो है, खाना हमारी बेसिक नीड है, उसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। और तो सेकंड बेसिक नीड हमारी क्लॉथ्स है, कपड़े हैं। वी ऑल वेयर क्लोथ, हम सभी कपड़े पहनते हैं। वी नीड क्लोथ टू कवर एंड प्रोटेक्ट अवर बॉडी, हमें कपड़ों की जरूरत अपने शरीर को ढकने के लिए पड़ती है और अपनी बॉडी को बचाने के लिए पड़ती है। कहाँ से बचाना है? हीट, कोल्ड, रेन, डस्ट, इंसेक्ट्स। गुड क्लोथ मेक अस लुक स्मार्ट, और अच्छे कपड़े हमें स्मार्ट भी दिखाते हैं, हम अच्छे कपड़ों में स्मार्ट दिखते हैं। डिफरेंट क्लोथ, वी वेयर डिफरेंट क्लोथ डिपेंडिंग ऑन द सीजन, क्लाइमेट एंड ओकेजन। हम अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं जो कि सीजन के अकॉर्डिंग, मौसम के अकॉर्डिंग और ओकेजन के अकॉर्डिंग चेंज होते जाते हैं। जैसे हम यदि किसी शादी में जा रहे हैं तो हम, ओकेजन मीन्स जैसे शादी में जा रहे हैं, बर्थडे पार्टी में जा रहे हैं, तो पार्टी में जा रहे हैं ना, तो हम और अच्छे कपड़े पहनते हैं, नए कपड़े पहनते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे समर की। वी वियर कॉटन क्लॉथ इन समर। कॉटन क्लॉथ कीप अस कूल एंड ऑल्सो प्रोटेक्ट फ्रॉम हीट। वी गेट कॉटन फ्रॉम कॉटन प्लांट। हम गर्मियों में कॉटन के कपड़े पहनते हैं। कॉटन के कपड़े हमें कूल रखते हैं, मतलब शीतलता प्रदान करने वाले होते हैं। और ये कॉटन जो हमें कहाँ से प्राप्त होती है? कॉटन के पौधे से। क्या क्या है ये? शॉर्ट्स, टी शर्ट, गर्मी में ऐसे पहनते हैं ना, हल्की सी टी शर्ट, कैप, धूप से बचने के लिए लगाते हैं, स्कर्ट और फ्रॉक, ये सब हम समर में पहनते हैं। वी वियर वुलन क्लॉथ इन विंटर। विंटर में क्या पहनते हैं? वुलन क्लॉथ। वुलन क्लॉथ कीप अस वार्म, वो हमें गर्म। वी गेट वूल फ्रॉम शिप से, और ऊन कहाँ से मिलती है? भेड़ के बालों से। और कॉटन कहाँ से मिली थी? कॉटन के प्लांट से। स्वेटर, जैकेट, वुलन कैप, ग्लव, सब जानते हैं, ये तो सबने देखे हुए होंगे, सबके पास होंगे। अब आते हैं रेन क्लॉथ पे। वियर गम बूट्स एंड रेन कोट एंड कैरी एन अम्ब्रेला व्हेन इट रेन। जब बारिश पड़ती है तो हम गम बूट्स पहनते हैं, मतलब ऐसे वाले जिनमें अंदर पानी ना जाए, छींटे भी ना जाए हमारे पैर पर। और ये पहनते हैं रेन कोट, और अम्ब्रेला साथ लेकर चलते हैं। दीज आर मेड ऑफ वाटर प्रूफ मटेरियल। ये सब काहे के बने होते हैं? वाटर का इन पे असर नहीं होते, ऐसे मटेरियल से बने हुए। अब ये लिखा है द हेयर ऑफ शीप इज कॉल्ड फ्लीस, इट इज यूज्ड टू मेक वूल। ऊपर हमने पढ़ा था ना, वूलन क्लॉथ हमें शीप के बाल से मिलते हैं, जो उनके जो बाल होते हैं वो फ्लीस कहलाते हैं, और इनसे ऊन बनता है। फिर लिखा है विच मटेरियल यूज टू मेक योर स्कूल यूनिफॉर्म। स्कूल यूनिफॉर्म किस चीज की बनी होती है, किस मटेरियल की बनी होती है? बताइए आप। जैसे सर्दियों के कोट वगैरह होते हैं वो वूल के बने हुए होते हैं, और बाकी जो पैंट शर्ट शॉर्ट्स वगैरह होते हैं वो कॉटन के भी हो सकते हैं, सिंथेटिक भी हो सकते हैं। स्पेशल क्लॉथ, सम पीपल नीड टू वेयर स्पेशल क्लॉथ एट देयर प्लेस ऑफ वर्क। कुछ लोगों को अपने वर्क स्थल पर, कार्यस्थल पर अलग तरह के कपड़े पहनने होते हैं, वो उनकी यूनिफॉर्म कहलाती है। जैसे चिल्ड्रन कहाँ पहनते हैं यूनिफॉर्म? स्कूल में। स्कूल में पहनते हैं ना। और ग्रोन अप भी, कई बार ग्रोन अप भी यूनिफॉर्म पहनते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि वो क्या काम करता है। जैसे डॉक्टर, पुलिसमैन, फायरमैन, आर्किटेक्ट, पुलिसमैन, लॉयर। एक्टिविटी सेशन, हार्दिक हैज टू गो टू ए हिल स्टेशन। उसको हिल स्टेशन पर जाना है, हार्दिक एक बच्चा है। एंड सर्कल द क्लॉथ एंड थिंग्स दैट ही यूज्ड टू पैक इन हिज सूटकेस। तो उन पे निशान लगाइए जो उसको अपने सूटकेस में रखने चाहिए। क्या क्या रखना चाहिए? पैंट तो रखनी पड़ेगी क्योंकि वहां ठंड होगी, ये भी रखना पड़ेगा, ठंड होगी, ये भी। इन दोनों की जरूरत नहीं है, ये भी रखना पड़ेगा। प्रोटेक्ट, सेव या गार्ड, बचाना, ओकेजन, इवेंट, ग्रोन अप, एडल्ट्स, मैच्योर पर्सन। क्लोथ्स आर अवर सेकंड बेसिक नीड आफ्टर फूड। भोजन के बाद हमारी मुख्य आवश्यकता है क्लोथ्स। वी वियर कॉटन क्लोथ इन समर। गर्मियों में कॉटन कपड़े पहनते हैं। वी वियर गम बूट्स एंड रेनकोट एंड कैरी एन अम्ब्रेला व्हेन इट रेन्स। चिल्ड्रन वियर यूनिफॉर्म इन स्कूल। बच्चे यूनिफॉर्म स्कूल में पहनते हैं। चूज द करेक्ट ऑप्शन। वी वियर वुलन क्लॉथ इन, कब पहनते हैं वुलन? विंटर। वी वियर कॉटन क्लॉथ इन समर। वी वियर डिफरेंट टाइप ऑफ क्लॉथ इन डिफरेंट सीजन। अलग अलग मौसम में अलग अलग।
पहनते हैं, सेम तो नहीं पहनते ना। फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग द हेल्प वर्ड्स फ्रॉम हियर। वी वियर वूलन क्लॉथ इन विंटर सीजन। वी वियर कॉटन क्लॉथ इन समर सीजन। वी वियर रेन कोट एंड गम बूट्स when it rains. Unscramble the letter to form words. Frock, saris, jeans, shirt. For question answer, you will see the answer key. Color the images given below. इन सब में कलर करना है जैसा आपका मन करे, जिस तरह का भी आप कलर कर सकते हैं. Depends on your wish. We should not judge people by their clothes they wear. हमें लोगों को कभी भी उनके कपड़ों के द्वारा जज नहीं करना चाहिए. किसी ने बेकार कपड़े पहने हुए तो हमें ये नहीं समझना चाहिए कि गरीब है. ऐसे वो नहीं करना चाहिए. डिफरेंट स्कूल में इसलिए यूनिफॉर्म लगाई जाती है. स्कूल ये जो यूनिफॉर्म्स होती हैं इसीलिए होती है ताकि सब सेम लगे. यूनिफॉर्म, यूनि मतलब एक जैसे, फॉर्म माने बनना, एक जैसे बनना. यूनिफॉर्म का मीनिंग ही यही होता है. और जो जो डिफरेंट जो टाइप के लोग होते हैं डिफरेंट ड्रेस पहनते हैं, ये आप सबको पता ही है. ऊपर हमने चैप्टर में भी इस चीज को डिस्कस किया है. और भी आप ऐसे कुछ एग्जाम्पल लिख सकते हैं जो आप देखते हैं कि भाई वो अलग तरह के कपड़े पहनते हैं ऊपर जो लिखे हुए हैं उनके अलावा. ओके, नाउ योर चैप्टर इज कंप्लीटेड.